आज हमने जानू मानू को वॉशिंग मशीन के अंदर फिट कर दिया दोनों को। मानू ड्रायर है, जानू वॉशिंग करेगा। जानू वॉशिंग के अंदर है, दोनों पूरे पूरे आ गए वॉशिंग मशीन के अंदर। मानू जाना है बाहर आना है। जानू तो एंजॉय कर रहा है ना जानू? आप एंजॉय कर रहे हो? मानू भी एंजॉय कर रहा है ना? आज तो चाचा की शॉप की सेलिब्रेशन में कोल्ड ड्रिंक सेलिब्रेट कर रहे हैं दोनों। मानू कोल्ड ड्रिंक पी रहे हो क्या? जानू जानू क्या पी रहा है? जानू क्या पी रहा है? ओहो लिम्का। ये वेट कर, ये देन बस खत्म। जितना हैवी होगा उतना ही मतलब ज़्यादा काम करेगा।